हेलो दोस्तों, स्वागत है आप लोग का टेक्निकल एवन सपोर्ट पे। आइए आज हम आपको एक बूफर बना करके दिखाते हैं। ये बूफर में वोल्ट नहीं आ रहा है, लाइन नहीं आ रहा है, इसलिए ये बूफर को हम खोल रहे हैं। और खोलते हुए आप लोग देखिए। देखिए मेरा बूफर खुल गया। और ये बूफर खुलने के बाद आप इसका कनेक्शन देखेंगे कि कहीं से वायर टूटा उटा तो नहीं है। सारे कनेक्शन को अपनी तरीके से अच्छे से देख लेंगे। कहीं भी वायर छूटा होगा तो इसका वोल्ट नहीं जाएगा, इसलिए अच्छे से पूरे वायर को देखें। पतला वायर होता है और जब तक पूरे वायर को नहीं देखेंगे आपको चेक करते हुए भी समझ में नहीं आएगा। मैंने वायर को चेक किया है, वो वायर में दिखा रहा है जो सही है, मगर इसमें वोल्ट नहीं आ रहा है। इसका मीटर जो होता है उसमें लाइट नहीं आ रहा है, इसलिए हम उसके वायर को चेक करते हैं। जो मेरा वायर ट्रांसफार्मर में से जो वायर गया सही है कि नहीं, तो देखिए मेरा मीटर सही बता रहा है। इसलिए डिस्प्ले को मैं खोलूँगा और देखूँगा जो डिस्प्ले में कहीं कोई वायर तो नहीं छूटा है। देखिए मैं डिस्प्ले को खोल दिया हूँ और खोलने के बाद मैं इस डिस्प्ले का वायर देख रहा हूँ, इसमें कोई वायर नहीं छूटा हुआ है। बटन भी मैं चेक कर लिया हूँ, बटन भी सही है। आप लोग भी इसी तरह पूरे ध्यान के साथ पूरे वायर को देखेंगे और देखने के बाद आप लोगों को मैं बताता हूँ। पूरे वीडियो को देखिए, इसमें क्या खराबी है वो भी मैं बताऊँगा और बना करके भी दिखाऊँगा, मगर ये समझ से बाहर है। देखिए मैं अलग से इसमें बोर्ड लगाया हूँ, फिर भी ये ऑन नहीं हो रहा है। ये बूफर दूसरे का है, इसका बोर्ड ख़राब हो चुका था, इसलिए मैं इसका बोर्ड जो है मैं दूसरे बोर्ड लगाया था। मगर देखिए मैं लाइन में लगा देता हूँ, मगर इसमें वोल्ट आ ही नहीं रहा है और पता नहीं चल रहा है। इसका ट्रांसफार्मर भी सही है, इसका कैपेसिटर सब भी सही है, सारे को चेक कर लिया मगर समझ में नहीं आ रहा है क्या खराबी है। देखिए मैं इसके स्विच को मैं चेक कर रहा हूँ टच करके, फिर भी इसमें लाइन नहीं आ रहा है। तो मैं क्या करूँ, इसके स्विच को मैं ज्वाइंट करके देखूँगा। इसके स्विच को हटा दूँगा और हटाने के बाद एक वायर से इसको उस वायर से कनेक्ट कर दूंगा, ताकि स्विच अगर ख़राब होगा तो मेरा सप्लाई जाने लगेगा। इसी तरह आप लोग भी कीजिए और करने के बाद देखिए आप लोगों को भी समझ में आ जाएगा। इसी तरह चेक करना है और स्विच को एक दूसरे वायर से ज्वाइंट करके देखिएगा। देखने के बाद आपको पता चलेगा। देखिए मैं ज्वाइंट कर दिया हूँ मगर मेरा सप्लाई नहीं आ रहा है। देखिए बोर्ड में कोई सप्लाई नहीं आ रहा है, इसलिए हम इसको फिर से चेक करेंगे। और चेक करने के बाद देखिए क्या है। इसका एक वायर, ये वायर है जो स्पीकर का वायर है, ये टूटा हुआ है, मगर स्पीकर के वायर टूटने से भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, इसमें वोल्ट आना चाहिए। और देखिए ये ब्लैक वायर जो है ये ट्रांसफार्मर का वायर है। जो ट्रांसफार्मर का वायर जो सप्लाई देता है वो ट्रांसफार्मर का वायर है, वो सप्लाई बोर्ड में नहीं जा रहा है, इसीलिए उस बोर्ड को हम चेक करेंगे। और उसको हम आयरन को गर्म करने के लिए रख दिया, जब तक इसके डिस्प्ले को हम चेक कर देते हैं। डिस्प्ले को सेट कर दिए हैं और डिस्प्ले को सेट करने के बाद आप लोगों के सामने हम ट्रांसफार्मर का जो सप्लाई देता है बोर्ड में वो टूटा हुआ है, इसीलिए उस ट्रांसफार्मर के वायर को हम ज्वाइंट करेंगे। और ज्वाइंट करने के बाद आप लोगों को हम दिखाएंगे ट्रिक जो कैसे ये बोर्ड ऑन होता है। सारा वीडियो को देखिए, आप लोगों को खुद ब खुद समझ में आ जाएगा। इसमें ज़्यादातर ख़राब आईसी नहीं होता है, कोई वायर टूट गया या ट्रांसफार्मर जल गया, यही सब होता है। और आप लोग अच्छे से अगर गौर से देखेंगे तो खुद ब खुद नज़र आ जाएगा जो इसमें क्या खराबी है। मगर देखिए पूरे वीडियो को ध्यान से, तो आप लोग को भी चेक करने आ जाएगा। और ज़रूर इस वीडियो को देख करके आप अपना बूफर बना सकते हैं। अगर आईसी ख़राब हो तो आप मिस्त्री है तो बना सकते हैं, अगर मिस्त्री नहीं है तो नहीं बना सकते। मगर वायर टूटा हो, कोई चूहा काट दिया हो कोई वायर को, तो आप लोग इसको अच्छे से देख सकते हैं और बना सकते हैं। और देखिए मैं सप्लाई का बोर्ड चेक, ट्रांसफार्मर का वायर ज्वाइंट कर दिया हूँ। अब स्पीकर का वायर ज्वाइंट करता हूँ और इस स्पीकर के वायर को ज्वाइंट करने के बाद आप लोगों को दिखाएंगे कि मेरे बूफर में आवाज़ आया कि नहीं, मेरा बूफर सही हुआ कि नहीं, ये सारा चीज़ आपको दिखाएंगे वायर कनेक्ट कर। देखिए इसको हम ज्वाइंट कर दिए स्पीकर का। देखिए मेरा सप्लाई आ गया है और ट्रांसफार्मर का जो वायर था ना वो बोर्ड में सप्लाई नहीं दे रहा था, इसलिए इसमें करंट नहीं आ रहा था।
हम सारे को चेक कर लिए और आप लोगों को दिखा भी दिए। इस तरह देख करके आप लोग बूफर को बना सकते हैं। कभी घर में कोई वायर कट गया हो या काट दिया हो या जल गया हो या ट्रांसफार्मर जल गया हो तो वो सब बना सकते हैं। सिर्फ आईसी होगा जो आप नहीं बना सकते हैं। इसलिए ये वीडियो को पूरे देखिए और देखने के बाद अच्छा लगे तो हमको कमेंट, लाइक, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। और इस वीडियो को देखने के बाद आप लोग को क्या समस्या है वो भी हमको कमेंट करके बताइएगा। आप लोग कमेंट करके बताइएगा तो हम दूसरे वीडियो आप लोगों के लिए लेकर के आएंगे।